दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ और बलगम को ठीक करने का रामबाण घरेलू उपाय। बदलते मौसम का सबसे ज्यादा असर सेहत पर होता है। जिन लोगों का इम्यून सिस्टम कमजोर होता है वो जल्दी सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी बीमारियों की चपेट में आ जाते हैं। सर्दी, खांसी, जुकाम के कारण न तो आराम मिलता है और न ही नींद आती है। हालांकि लोग इसके लिए दवाइयों का सेवन करते हैं, लेकिन इससे जल्दी फर्क नहीं पड़ता। वहीं ज्यादा दवाइयां लीवर को भी नुकसान पहुंचा देती हैं। तो अगर आप भी इन सभी समस्याओं से बहुत ज्यादा परेशान हो चुके हैं तो मेरी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और इस नुस्खे को जरूर आजमाएं। इससे आपको जल्द ही फायदा होगा। इस उपाय को बनाने के लिए सबसे पहले आपने लेना है 1 गिलास दूध, कुछ इस प्रकार से। फिर इसके बाद हमें लेना है अदरक, लगभग इतना, और इस अदरक को हमें कद्दूकस कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, हमने इस अदरक को कद्दूकस कर लिया है। अब हमने इस पेस्ट को इस दूध में डाल लेना है। फिर इसके बाद हमें लेनी है 7 से 8 काली मिर्च, और इसी के साथ साथ हमें ले लेनी है 3 से 4 लौंग। ये देखिए, अब इन्हें भी हमें इस दूध में डाल लेना है, कुछ इस प्रकार से। फिर हमें लेना है 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, और यह हल्दी पाउडर भी हमें इस दूध में डाल लेना है। अब अंत में आपने लेना है थोड़ा सा गुड़, लगभग इतना, और यह गुड़ भी हमें इस दूध में डाल लेना है। अब आपने इस दूध को अच्छे से पका लेना है। आपने इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये सभी चीजें इसमें अच्छे से न मिल जाएं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। अच्छे से पक जाने के बाद अब आपने इस दूध को छान लेना है। छानने के बाद आपका ये नुस्खा तैयार हो चुका है। अब जानते हैं कि हमें इसका सेवन करना कैसे है। दोस्तों, जब भी आपको सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ और बलगम की समस्या होती है, तब आपने मेरे बताए अनुसार इस नुस्खे को बनाना है और इसका सेवन कर लेना है। आपने इसका सेवन सुबह के समय और रात को सोने से पहले कर लेना है। इसका सेवन करने के कुछ देर बाद ही आप देखेंगे कि आपकी ये सभी समस्याएं जड़ से खत्म हो गई हैं। तो दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी, प्लीज हमें नीचे दिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और ऐसी ही नई वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।